हेलो दोस्तों, ये अभी गाड़ी है, इसका इंजन कंप्लीट चालू हो गया है और इसको अब हम गाड़ी को राउस कर रहे हैं ऑयल पानी डाल के। होंडा IVTEC ZX, इसमें जो ऑयल वगैरह लगा हुआ है उसके लिए धुआं निकल रहा है गाड़ी के अंदर से। अभी जो ऑयल लगा हुआ है वो जल जाएगा तो धुआं बंद हो जाएगा। अभी गाड़ी प्रॉपरली चालू हो गई है। अभी हम इसको गाड़ी को राउस कर रहे हैं। साथ साथ में ये स्विफ्ट डिज़ायर गाड़ी का भी इंजन रेडी हो चुका है। अभी इसको भी चालू करने वाले हैं। NG ऑटो वर्कशॉप वडोदरा, ऑल टाइप ऑफ कार रिपेयर एंड सर्विसिंग, कार ब्रेकडाउन सर्विसिंग 24/7। अभी लगभग रात को 11 बजने आए हैं और अभी इस गाड़ी का काम ख़त्म होने आया है, होंडा सिटी ZX गाड़ी का। और अभी इस गाड़ी को कम से कम आधा पौना घंटा और उसको राउस करेंगे। 2 से 3 बार फ़ैन घूम जाएगा, उसके बाद गाड़ी बंद करेंगे और बॉन्ट लगाना बाकी है। और ये रहा इसका पुराना इंजन, ये पूरा कचूमड़ हो गया है, इसका पूरा ब्लॉक वगैरह पूरा फटा हुआ है। इसका चैम्बर भी पूरा फट गया था। हमने सेकंड हैंड इंजन पूरा अरेंज करके और उसको वॉश करके पूरा वापस फिटिंग किया हुआ है। NG ऑटो वर्कशॉप वडोदरा, ऑल टाइप ऑफ कार रिपेयर एंड सर्विसिंग। कॉन्टैक्ट नंबर 9898621755। सेकंड नंबर 7016857712। हेलो फ्रेंड्स, वडोदरा NG ऑटो वर्कशॉप में आपका स्वागत है। ऑल टाइप ऑफ कार रिपेयर एंड सर्विसिंग, कार ब्रेकडाउन सर्विसिंग 24/7 ऑल वडोदरा। और कार रिपेयरिंग के लिए हमारे 3 वर्कशॉप है, जैसे कि मैं हर वीडियोस में आपको बताता हूँ। 2 वर्कशॉप हमारे आजवा रोड पे है, जगदीश प्रशांत के बाजू में, और एक वर्कशॉप हमारा छाणी में है, जिसमें अभी हम रात को 11 बज रहे हैं और अभी 2 गाड़ियाँ हमने इंजन का काम किया है अभी हाल में, और उनको 2 गाड़ियों को अभी हमको रेडी करके हटाना है। और अगर आपका गाड़ी भी है सर्विसिंग के लिए तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, कांटेक्ट नंबर है हमारा 9898621755। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू।